Good evening, listeners and friends. This is another edition of V.D. Singh's solo encounter with the Zena family and the Zena world and the outside world. Now, before we go further, I would like to give you a brief introduction on Colonel Singh. Colonel V.D. Singh hails from Lucknow, the city of Nabab, Kabab and Shabab. He is currently settled in Amritsar. No, in Ambala. Ambala, now post superannuation in 2017, he continues with his passion, which is music, Mausifi. His musical journey began during his school times. From a famous beat group called Sparks from Lucknow, a bass, guitar player and singer, then freelance composer and sound engineer, having won the Best Music Composer Award during the Jodhpur International Film Festival 2020, he participates every year at the Ladakh Music Festival. With its music, he plays many instruments. Presently, his jazz music is streaming worldwide over Spotify, Amazon Music, and Apple Music, and many other streaming services. He experiments with music in his home studio called Padharth Studio, where he creates own tracks, presents his worldwide through his YouTube channel, VD Singh 8. He is primarily into jazz and retro music. But I have to ask Colonel Singh a small question. Ji. Colonel Singh, this musical journey, you were basically a musical person, musical family. I'm not of a musical family. How did you enter the army? Please don't mind. Army just happened actually when I was already studying in Lucknow University. I started my career as an IT, IT, you can say. At that time, IT was very, very limited. So I started off as a computer programmer in early 80s. And went on to become a systems analyst, a software engineer. I worked with Birla for 2 years as a software developer, software development officer. And army just happened. I mean, there was nothing, planned well in advance. It just happened, but I took it very gracefully because I have had the background of NCC. I have, I have spent 3 years in Air Wing NCC, from where the basic military discipline plus my another passion, that is flying, happened. And I passed all the exams and I became a private pilot. I used to fly a small aircraft, two-seater. I have also flown a helicopter, Bell 47, two-seater helicopter. Oh. And so army just happened, and I entered the army in the stream of your technical graduates. And I entered army in 1986, served for 30 years, and super annuity. We don't use the term retirement. An army officer never retires. He re-attires himself to walk in the civil streets. So music and flying, these two have been my passion, since childhood, in fact. Post superannuation, I have been pursuing music. I didn't do anything in flying because bahut hassles hote hain usme. You have to stay away from the family. And I'm happily settled in Ambala and enjoying every moment of this life. But staying far away from Lucknow and within Ambala, Ambala has its own, attraction and charm. लखनऊ आना जाना लगा रहता है, सारे बचपन के दोस्त हमारे उनसे मिलते रहते हैं. एंड म्यूजिक जो यानी म्यूजिक को जो एक प्रोफेशनल ऊंचाइयों पर जो पहुंचाने में लखनऊ का बहुत बड़ा हाथ रहा है. आई वॉज a certified artist on Lucknow Doordarshan and All India Radio when I was a student. So I owe thank you to Lucknow. I thank you so much for this lovely introduction. And may I request you to start the show with your
बेस्ट नंबर, बेस्ट म्यूजिक, जी बिकॉज आई एक्चुअली थिंक मेरे यू लिए कैन टॉक। तो जी मैं जैसे कि एफएम चैनल के ऊपर होता है, मेरे पास सबसे पहले एक फरमाइश आई है कौस्तुभ साहब से, गुलाबी हाँ आंखें जो तेरी देखी बस तो सब चले कहाँ गए, ट्रेन गुलाबी आके। हाँ तो अपनी ये भी गुलाबी आके। 70s हाँ की, जहाँ 70s की मूवी है दी ट्रेन, बड़ी हाँ म्यूजिक है उसमें, तो ये वायरट्स दिस वन ऑफ माय फेवरेट्स, हाँ जी क्योंकि वो ये जो है वो 70s, करेक्ट मी, जी ये दिस जी फिल्म कॉल्ड द ट्रेन, जी द राजा जी ट्रेन, जी द ट्रेन, नंदा, या शायद वो पहली फिल्म थी। जी एंड द म्यूजिक वाज बाय आर डी बर्मन, जी जी रफी नंदा और राजेश खन्ना रफी सैंग, जी एंड द ब्यूटी ऑफ द सॉन्ग इज दैट इन वन गो हाँ इट मूव्स ऑन एंड टेक्स ऑफ। करेक्ट करेक्ट करेक्ट, हाँ एब्सोल्युटली राइट। वंडरफुल, इवन टुडे आई गेट एज मच एक्साइटेड एज आई यूज्ड टू बी इन ड्यूरिंग। It was quite a स्टीवी सॉन्ग। Yes, very Stevie song, and even after 55 years, the song is as young as ever. यस एब्सोल्युटली। जी तो जी चलिए सर, चलिए। जब जी मैं शुरू करता हूँ, और द अदर थिंग विच आई वुड लाइक टू शेयर विद ऑल ऑफ यू इज दैट एज अली साहब यू नो हैज ऑलरेडी मेंशन दैट आई हैव गॉट ओन होम स्टूडियो एंड आई कॉल इट ओके पदार्थ स्टूडियो। पदार्थ मीन्स सब्सटेंस, तो इसलिए शुद्ध हिंदी का ओके नाम भी है। हाँ तो जो ट्रैक्स हैं, मैं एज फार एज पॉसिबल मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अपने ही बनाए हुए ट्रैक्स, सिंस बाय द ग्रेस ऑफ गॉड आई आई प्ले मैनी इंस्ट्रूमेंट्स, सो वो मैं अपने पास रखता हूँ और उन सबकी रिकॉर्डिंग करता हूँ, बीइंग अ साउंड इंजीनियर ऑल्सो, एंड आई मेक माई ओन ट्रैक्स। अभी जो मैं गाने जा रहा हूँ के सामने, गुलाबी आंखें, दिस इज माई ओन ट्रैक, वंडरफुल सो वंडरफुल। हियर आई गो। जी प्लीज आई विल गेट बैक टू यू ऑन जैज लेटर ऑन, प्लीज, बट श्योर शुरू श्योर। कर। I hope the track is audible. Okay. यस सर। La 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 गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया, संभाल मुझको ओ मेरे यारों, संभलना मुश्किल हो गया। दिल में मेरे ख्वाब तेरे, तस्वीर जैसे हो दीवार पे, तुझ पे फिदा मैं क्यों हुआ, आता है गुस्सा मुझे प्यार पे। मैं लुट गया मान के दिल का कहा, मैं कहीं का ना रहा, क्या कहूँ मैं दिल रुबा, बुरा ये जादू तेरी आंखों का, ये मेरा कातिल हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। मैंने सदा चाहा यही, दामन बचा लूं हसीनों से मैं, तेरी कसम ख्वाबों में भी बचता फिरा नाज़नीनों से मैं। ताबा मगर मिल गई तुझसे नजर, मिल गया दर्द जिगर, सुन जरा ओ बेखबर, जरा सा हंस के जो देखा तूने, मैं तेरा बिस्मिल हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। संभाल मुझको ओ मेरे यारो, संभालना मुश्किल हो गया। क्या बात है सर, बहुत बहुत खुश। क्या बात है। अच्छा दादा,
जी संजय अंकल का रिक्वेस्ट आ चुका है, आवारापन। जी अरे जरूर संजय जरूर संजय दादा आवारापन में है, हाँ बिल्कुल साहब बिल्कुल, वो भी गाऊंगा जवाब ही है, क्या करें। आई श्योरली सिंग दैट वन। उसके पहले अली साहब आपने फरमाइश भेजी थी बदन पे सितारे लपेटे हुए, ये फिल्म प्रिंस जो कि अर्ली 70s की मूवी है जी, और शम्मी कपूर और मीका से वैजयंती माला थी इसमें, हाँ, और अगेन ये करीब 54-55 साल पुराना गाना है बट आज भी वैसा ही फ्रेश है ये जी, शमी जी, कपूर, तो बदन शक्कर, पे मोहम्मद रफी, वंडरफुल। जी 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 अब जी आपने आपने मेरे गाने छीन लिए, कोई बात नहीं। कोई बात नहीं, जी एक गुजारिश करूंगा मैं आप सब लोगों से कि वेर आई एम सिंगिंग आप अपने माइक्रोफोन्स को म्यूट पे रखिएगा, अदरवाइज अच्छा ओके एम्बिएंट नॉइज बीच में आ जाती है, एंड जब भी ओके आपको बात कर रहा हो आप अनम्यूट कर लीजिए अपने आप। बिल्कुल। चलिए बदन पे सितारे। बदन पे सितारे लपेटे हुए ओ जाने तमन्ना किधर जा रही हो, जरा पास आओ तो चैन आ जाए, जरा पास आओ तो चैन आ जाए। बदन पे सितारे लपेटे हुए ओ जाने तमन्ना किधर जा रही हो, जरा पास आओ तो चैन आ जाए, जरा पास आओ तो चैन आ जाए। जब न होंगे तो ऐ दिल रुबा किसे देख कर हाय शर्माओगी, न देखोगी फिर तुम कभी आईना हमारे बिना रोज घबराओगी। बदन पे सितारे लपेटे हुए जाने तमन्ना किधर जा रही हो, जरा पास आओ तो चैन आ जाए, जरा पास आओ तो चैन आ जाए। बनने संवरने का जब ही मजा, कोई देखने वाला आशिक तो हो, नहीं तो ये जलवे हैं बुझते दिए, कोई मिटने वाला एक आशिक तो हो। बदन पे सितारे लपेटे हुए ओ जाने तमन्ना किधर जा रही हो, जरा पास आओ तो चैन आ जाए, जरा पास आओ तो चैन आ जाए। की ये इंतहा हो गई कि मस्ती में तुमको खुदा कह गया, जमाना ये इंसाफ करता रहे भला कह गया या बुरा कह गया। बदन
पे सितारे लपेटे हुए जाने तमन्ना किधर जा रही हो, जरा पास आओ तो चैना जाए, जरा पास आओ तो चैना जाए, बदन पे सितारे लपेटे हुए तो जाने तमन्ना किधर जा रही हो, जरा पास आओ तो चैना जाए, जरा पास आओ तो चैना जाए। थैंक यू। या इंस्टेड ऑफ कंटिन्यूअसली डूइंग इट वी कैन हैव अ शॉर्ट ब्रेक फॉर चिट चैटिंग। चलिए व्हाट्सएप जी प्लीज। तो ये गाना देखा आपने अभी आर डी बर्मन साहब का ही इसमें म्यूजिक, क्योंकि एक डिफरेंट ईरा उन्होंने स्टार्ट कर दिया था, यू नो ही वाज द वन हु एक्चुअली गॉट इनटू रॉक एंड रोल एंड जैज म्यूजिक। वैसे तो सी रामाचंद्रन जो कि 50s और अर्ली 60s में रहे हैं, चितलकर रामाचंद्र, सी रामचंद्र एक बहुत फेमस म्यूजिक डायरेक्टर थे जो कि सिंगर भी थे। और क्योंकि मैं थोड़ी सी हिस्ट्री भी पढ़ता हूँ म्यूजिक के बारे में, तो ऐसा नहीं है कि शंकर जयकिशन ने ही ये सब शुरू किया, श्री रामचंद्र साहब ने शुरू किया। उसके बाद शंकर जयकिशन ने जो एक ऑर्केस्ट्राइजेशन जो होता है, यानी 200-250 लोगों का ऑर्केस्ट्रा लेकर चलना, और ये यानी पूरे 70s तक ये छाए रहे, जितने भी लाइव शोज होते थे मुकेश साहब के, रफ़ी साहब के, तो इन सब चीज़ों के ऊपर असर जो होता था वो एक वेस्टर्न म्यूज़िक में जैज़ म्यूज़िक का, थोड़ा सा रॉक एंड रोल टाइप का म्यूज़िक का होता था। और एक फिल्म mid-60s में आई थी तीसरी मंजिल, जिसमें आर डी बर्मन साहब को यानी एज एन इंडिपेंडेंट म्यूज़िक डायरेक्टर का मौका दिया गया था। शम्मी कपूर साहब ने ये रिस्क लिया था, शम्मी कपूर साहब बहुत पर्टिकुलर थे क्योंकि उन्हीं की मूवी थी बनाई हुई, तो क्योंकि उनकी बाय डिफ़ॉल्ट शमी साहब की सारी फिल्मों में शंकर जयकिशन का म्यूज़िक रहता था, तो इसीलिए एक यानी एक डिफरेंट ईरा स्टार्ट हो गया, जिसमें कि आर डी बर्मन बीइंग सन ऑफ सचिन देव बर्मन, क्योंकि सचिन देव बर्मन के वो असिस्टेंट भी थे आर डी बर्मन कई साल, और एज एन इंडिपेंडेंट म्यूज़िक डायरेक्टर जब तीसरी मंजिल में उन्होंने अपनी एक जगह बनाई तो वो एक मिसाल थी अपने आप में, और उसके बाद तो फिर उन्होंने पीछे मुड़ के देखा ही नहीं। तो ये दो ऐसे ज़बरदस्त यानी म्यूज़िक डायरेक्टर, शंकर और जयकिशन की जोड़ी, और इधर आर डी बर्मन क्रेजी म्यूज़िक, उसके बाद तो फिर यू नो हरे रामा हरे कृष्णा और सारी चीज़ें आती चली गई एक के बाद एक। तो लेकिन यह है कि जो पुरानी फिल्में हैं उनमें शंकर जयकिशन साहब का जो हैवी ऑर्केस्ट्रेशन जो है वो कभी दोबारा देखने को मिला, ज़्यादातर जॉय मुखर्जी की मूवीज़ में उन्होंने बहुत अच्छा म्यूज़िक दिया, इसके अलावा शम्मी साहब के भी उसमें किया है। और अब मैं जो हूँ जो आपको सुनाने जा रहा हूँ ये मैंने हाल में ही ट्रैक तैयार किया है। आप इस म्यूज़िक को आपने कई बार सुना होगा, इस गाने को बचपन में, और अगेन शंकर जयकिशन साहब का इसमें म्यूज़िक है, शम्मी कपूर साहब की मूवी है, शम्मी और माला सिन्हा इसमें हैं, और आपको अपने आप समझ जाएगा दिल तेरा दीवाना। ट्रैक हैज बीन प्लेड बाय मी। मुझे कितना प्यार है तुमसे, अपने ही दिल से पूछो तुम, जिस दिल दिया है वो तुम हो, मेरी जिंदगी तुम्हारी है। मुझे कितना प्यार है तुमसे, अपने ही दिल से पूछो तुम, जिस दिल दिया है वो तुम हो, मेरी जिंदगी तुम्हारी है।
चाहत ने तेरी मुझको कुछ इस तरह से घेरा, दिन को है तेरे चर्चे रातों को ख्वाब तेरा, चाहत ने तेरी मुझको कुछ इस तरह से घेरा, दिन को है तेरे चर्चे रातों को ख्वाब तेरा। मुझे कितना प्यार है तुमसे अपने ही दिल से पूछो तुम, जिस दिल दिया है वो तुम हो, मेरी जिंदगी तुम्हारी है। मेरी वफा को अब तो तुम आजमाना छोड़ो, दिल को चुरा के मेरे आंखें चुराना छोड़ो। मेरी वफा को अब तो तुम आजमाना छोड़ो, दिल को चुरा के मेरे आंखें चुराना छोड़ो। मुझे कितना प्यार है तुमसे अपने ही दिल से पूछो तुम, जिस दिल दिया है वो तुम हो, मेरी जिंदगी तुम्हारी है। मुझे कितना प्यार है तुमसे अपने ही दिल से पूछो तुम, जिस दिल दिया है वो तुम हो, मेरी जिंदगी तुम्हारी है। दादा वो जॉय सक्सेना वाले को टेकअप कर लीजिएगा, उसका मैसेज पे मैसेज आ रहा है कि हम आ नहीं पा रहे हैं, लेकिन हम हाँ लेकिन हम रिकॉर्डिंग जरूर सुनेंगे। अच्छा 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 जरूर जरूर जरूर। जॉय आ रहे हैं कि नहीं? जॉय सक्सेना साहब नोएडा से, उन्होंने फरमाइश भेज दी है। मिस्टर एक्स इन बॉम्बे का गाना है, मेरे महबूब कयामत होगी, ये लीजिए पेश कर दूँ। किशोर साहब का है गाना और एस डी वर्मा साहब का म्यूजिक है। Here it comes. मेरे महबूब कयामत होगी, आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी। मेरी नजरें तो गिला करती है, तेरे दिल को भी सनम तुझ से शिकायत होगी। मेरे महबूब गली में आता सनम, नगमा वफा का गाता सनम, तुझसे सुनाना जाता सनम, फिर आज इधर आया हूँ मगर ये कहने मैं दीवाना, खत्म बस आज ये वहशत होगी, आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी। मेरे महबूब तरह तू
बाहें भरे, तू भी किसी से प्यार करे और रहे वो तुझसे परे। तूने सनम ढाए है सितम, तो ये तू भूल ना जाना कि न तुझ पे भी इनायत होगी। आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी, मेरी नजरें तो गिला करती हैं, तेरे दिल को भी सनम तुझ से शिकायत होगी। मेरे महबूब, आई थिंक दादा लेट अस कंप्लीट द फरमाइश राउंड एंड देन आपको जो गाना आप गा सकते हैं जो भी करना है। संजय अंकल का वो जो आवारापन वाला है, संजय सर की फरमाइश है कि भूल है जी बख्शी जी। हाँ ऐसा है जी, आपकी कयामत से याद आया हमें कि यहाँ दिल्ली में बड़ी कयामत वाली गर्मी पड़ रही है। किशोर दा का एक गाना है, रिमझिम करे गिरे बारिश, रिमझिम करे सावन गिरे सावन। जी मैं बिल्कुल गाने बिल्कुल गाऊंगा बख्शी साहब। फर्स्ट टेक अप संजय सर का जो फरमाइश है, यहाँ भी थोड़ा ठंडक आ जाएगी, फिर मेघ मलहार आ जाएगी, अब दीप बाहर आ जाएगी, बारिश आ जाएगी। जी जरूर, जस्ट अ मोमेंट। आवारापन जो कि केके ने गाया है फिल्म जिस्म से, म्यूजिक इज बाय एमएम कीरवाणी। धरती पर जिस पल सूरज रोज सवेरे उगता है, इस धरती पर जिस पल सूरज रोज सवेरे उगता है, अपने लिए तो ठीक उसी पल रोज ढला है सीने में। आवारापन बंजारापन एक खला है सीने में। जाने ये कैसी आग लगी है इसमें धुआना चिंगारी, जाने ये कैसी आग लगी है इसमें धुआना चिंगारी,
हो न हो उस पर कहीं कोई ख्वाब जला है सीने में, आवारापन बंजारापन एक खला है सीने में। जिस रस्ते पर तपता सूरज सारी रात नहीं ढलता, जिस रस्ते पर तपता सूरज सारी रात नहीं ढलता, इश्क की ऐसी राह गुजर हो हमने चुना है सीने में, आवारापन बंजारापन एक खला है सीने में। कहाँ किसी के लिए है मुमकिन सबके लिए एक सा होना, कहाँ किसी के लिए है मुमकिन सबके लिए एक सा होना, थोड़ा सा दिल मेरा बुरा है थोड़ा भला है सीने में, आवारापन बंजारापन एक कला है सीने में, हर दम हर पल बेचैनी है कौन बला है सीने में। हाँ मैं घूम, हाँ बोलो, पानी तो है नहीं तो बख्शी साहब प्लीज अपने माइक को म्यूट कर लीजिए, बख्शी साहब काइंडली म्यूट योर माइक बख्शी साहब। ये तो रूल होता है, आवाज नहीं जा रही उनके मेरे। बख्शी साहब प्लीज माइक को म्यूट रखिए अपने, म्यूट म्यूट। हाँ थैंक यू, नाइस सॉन्ग, थैंक यू, थैंक यू सर। संजय भाई आ गए, भाई संजय भाई, जी जी ओके, मैं एक और गाना लेता हूँ भाई। अच्छा दादा, बिफोर यू टेक अप योर सॉन्ग, हाँ I believe because I was given this input, Kaustav Dada from Guwahati also sings, yeah he has that hobby, तो उनका दो लाइन का ऑडिशन ले लीजिए तो जरा। मैं कौन होता हूँ ऑडिशन लेने वाला यार, क्या बात। अच्छा मतलब you can just say कि अच्छा ठीक है यार, ठीक है या you can say okay। नहीं नहीं मैं I will never be judgmental। अच्छा Kaustav Dada पूरा, you don't have to be judgmental. You are a person who will never discourage. You are a person who will say, okay. Or you can say, wow, good, great. चलिए Kaustav Da, two line, two line. जी जी, please Kaustav Da. कहाँ है Kaustav Da? Unmute, unmute yourself. Unmute yourself. Unmute yourself, unmute. कहाँ चले गए? वो शायद गोन फॉर ड्रिंक ऑफ वाटर।
आपकी आवाज सुनाई नहीं दे रही कौस्तुभ दादा। इसको उनको फोन कीजिए सर। कांट हियर यू। देखिए कई बार कलाकार के सामने शर्म आ जाती है तो आवाज खुद बहुत जल जाती है। पब्लिक आप कलाकार तो अच्छा लफ्ज नहीं है मगर मौसीकी। हाँ कैन यू हियर अब हुए। हाँ अब आपने माइक ऑन किया है। आपकी कोई आवाज नहीं आ रही थी हमको। अभी आ रही है? अब आ रही है जी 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 जरूर। एनीवे आई एक प्लीज गो अहेड। मैं तो कभी यूं ही गुनगुनाता हूँ आई मीन जस्ट अबाउट एवरीवेयर। तो जी जी इरशाद मैं तो हूँ मैं। अच्छा चलिए। यूं ही तुम मुझसे बात करती हो, यूं ही तुम मुझसे बात करती हो, या कोई प्यार का इरादा है? यूं ही तुम मुझसे बात करती हो। तो ये भी एक राजेश खन्ना की फिल्म थी उन जी, दिनों जी, उसके बाद 70's. वो उसके बाद ये शायद वो याद नहीं आ रहा है। ये राजेश खन्ना की फिल्म थी। फिर उसके बाद दो चार फिल्में ऐसी हुई जब वो यू नो बिफोर राजेश खन्ना बिफोर किशोर कुमार एंड राजेश खन्ना एंड टुक टुक एवरीथिंग ओवर एंड अक्रॉस। तो दो जी, चार जी, ऐसे गाने थे जो रफी साहब ने गाए थे उनके जी, लिए। बहुत सही। ऐसा है कि ये रेशमी जुल्फे इन्हें देख कर जी रहे मैंने जिक्र किया था ना तीसरी मंजिल। तुमने मुझे देखा हो कर मेहरबान रुक गई ये जमीन थम गया आसमान जाने मन जाने जा तुमने मुझे देखा हो कर मेहरबान रुक गई ये जमीन थम गया आसमान जाने मन जाने जा तुमने मुझे देखा। चलते होते इन होंठों की हसरत में तपते जलते होते मेहरबान हो गई जुल्फ की बतलियां जाने मन जाने जा तुमने मुझे देखा हो कर मेहरबान रुक गई ये जमीन
थम गया आसमां, जाने मन जाने जा तुमने मुझे देखा। जलवे तुम भी न कहां पहुंचे, आखिर को मेरे दिल तक कदमों के निशा पहुंचे। खत्म से हो गए रास्ते सब यहां, जाने मन जाने जा तुमने मुझे देखा। रुक गई ये जमीन, थम गया आसमान, जाने मन जाने जा तुमने मुझे देखा। हो कर मेहरबान, रुक गई ये जमीन, थम गया आसमान, जाने मन जाने जा तुमने मुझे देखा। जनरल साहब बहुत मजा आया आज, तो मजा आ गया आज अपने गुलाबी आंखों से। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। और अपने सितारे भी लपेट लिए बदन के, हैं? फिर आपने जमीन रोक दी और आसमान भी थमा दिया। वाकई ये एक आपकी आपका हुनर है। चलो साहब सलाम आपको। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच ईच वन ऑफ यू फॉर योर पेशेंट हियरिंग। और मुझे उम्मीद है पसंद आएगा आपको। थैंक यू कर्नल फॉर नाइस रेडिटेशन ऑफ सॉन्ग्स, वी एंजॉयड इट। और देखिए आपके ऐसे मौजीकी जो है हम लोग आवारापन हो जाएंगे, आवारापन में ले जाएंगे। क्या बात है, क्या बात है। वंडरफुल। यही है कि अब थोड़ी सी अब दुआ कीजिए कि बारिश आ जाए ताकि आपकी मेघ बल्हार भी सुन ले हम। जी बारिश जरूर आएगी, साउथ में हो ही चुकी है और हमारे just because we are going to be on the farewell, Joy Saxena has just logged in. Oh, hello Joy, hello Joy. अपने तरफ से इस सेशन में कुछ पेश करना चाह रहे हैं अगर आपकी इजाजत हो। Sure. Actually, I was not knowing कि ये Zoom पे चल रहा है, तो मैं एक तरह actually गाना record कर रहा था आप तो वो जो बोला था, तो मैंने अभी Anyway, वो मैंने स्टार मेकर में डाल के पोस्ट कर दिया है और भेज भी दिया है राजीव भाई को, लेकिन अगर आप अच्छा, तो फिर एक थोड़ा गा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। गाइए गाइए, बिल्कुल आप गाइए प्लीज। आप यू वांट टू सिंग? ये मुझे पता नहीं किस पे सिस्टम पे कैसे लूंगा मैं इसको, क्योंकि मैं स्टार मेकर पे लेता हूँ। आप गाइए, दो चार लाइनें गा दीजिए आप इसी की। हाँ हाँ गाइए जो भाई, आपने उस दिन मुकेश को सुनाया था, बहुत खुश भी है। मेरे महबूब कयामत होगी, आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी। मेरी नजरें तो गिला करती हैं, तेरे दिल को भी सनम मुझ से शिकायत होगी। वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेरी नाइस, वेल डन, वेल डन।
बख्शी साहब आप अपना फॉर्मेलिटी कंप्लीट कर दीजिए. तेरी गली में आता सनम नगमा वफा का गाता सनम तुझसे सुनाना जाता सनम फिर आज इधर आया हूँ मगर ये कहने मैं दीवाना सतम बस आज ये वहशत होगी आज रुसीवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी मेरे महबूब. और कर्नल मिडी साहब आपने तो बड़ा समा जमा दिया और बड़ा अच्छा लगा. आपने वक्त निकाला और हमारे व्यूअर के लिए आप आए, आपने उनकी फरमाइशें सुनाई और आशा है हमारे व्यूअर को भी पसंद आएगा. और हम रिक्वेस्ट भी करेंगे सबको कि इसको वीडियो को आप प्रिस्क्राइब करें, लाइक करें और इसको फॉरवर्ड करें आगे. थैंक यू एवरी वन फॉर ज्वाइनिंग अस. दिस इज अशोक बख्शी फ्रॉम जना फैमिली दिल्ली चैप्टर एंड वी विल मीट अगेन ऑन नेक्स्ट नेक्स्ट वीक प्रॉब्ली. अगेन मौका लगेगा कर्नल साहब से सुनने का फरमाइशी गानों का. थैंक यू वेरी मच.